हेलो फ्रेंड्स, बहुत से स्टूडेंट्स जो इग्नू जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें इंग्लिश करना है या हिंदी में करना है टाइपिंग, इसको लेकर के अभी भी समस्या में है। तो आज देख लेते हैं। देखिए, जो पुराना वाला नोटिफिकेशन था उसमें यहाँ पे लिखा था कि टाइपिंग स्पीड ऑफ 40 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश, वहाँ पे एंड लिखा था, और अभी जो नया वाला अपडेटेड है इसमें आर लिखा है। तो आपको केवल एक ही करना है। आप यहाँ देख सकते हैं 40 वर्ड पर मिनट आपको इंग्लिश में करना है या फिर 35 वर्ड पर मिनट आपको हिंदी में करना है। ये आप वहाँ एग्जाम सेंटर पे चूज कर सकते हैं। एक जगह और देख लीजिए, आपको इसी के नीचे एक जगह और दिया है, तो यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर भी दिया है हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज, कोई एक ही करना है, दोनों नहीं करना है। तो ये चीज़ें स्टूडेंट के मन में बनी हुई थी कि आपको दोनों करना है एक, तो आपको केवल एक करना है, आप कोई भी एक कर सकते हैं।